हेलो दोस्तों, मैं राहुल। आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम आपके लिए एक स्पीकर लाए हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, काफ़ी ओल्ड मॉडल का ये स्पीकर है। इसे हमें ब्लूटूथ सिस्टम बनाना है, तो आप सब देख सकते हैं ये कैसे बनेगा। तो यहाँ पे हम ओपन कर लिए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक स्पीकर लगा हुआ है और इसके अंदर कोई भी इलेक्ट्रिक पार्ट नहीं लगा है, ना ही इसमें कोई पीसीबी है और ना ही इसमें कोई बैटरी है। तो इसे हमें चार्जिंग ब्लूटूथ सिस्टम बनाना है। तो आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं एक पीसीबी है, ये ब्लूटूथ पीसीबी। ये कहाँ मिलेगा, हम आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे। आप इसको अमेज़ॉन से मंगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमें कट करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मार्क मारना पड़ेगा। आप इतना ध्यान ज़रूर दीजिएगा कि होल के अंदर ही इसका मार्किंग करना है और इसके साइड में भी सिर्फ इसका पीसीबी ही अंदर जा सके, इतना आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी मार्क मारने के बाद इसको हम स्केल की मदद से इसको बराबर बना लिए हैं और ये बीच वाला जो है इसको हम कट करके निकालते हैं। तो मैंने कट करके इसे निकाल लिया हूँ। ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये बढ़ गया है और इसके अंदर जो होल स्क्रू लगने वाला है, अब वहाँ पे भी हम मारते हैं ताकि इसे स्क्रू से हम टाइट कर सकें। तो यहाँ पे हमने दोनों साइड मार्क लगा लिए हैं। तो ये देख सकते हैं, ये दूसरा ये देख सकते हैं। तो इसके बाद हम यहाँ पे 2 स्क्रू ले रहे हैं। तो स्क्रू को लगाने के लिए यहाँ पे हम सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसको हम होल करते हैं। तो आप देख सकते हैं ऐसे पे आपको होल करना है ताकि उसमें आसानी से चूड़ी बन सके। कुछ करना नहीं है, सिर्फ इसको गर्म करेंगे तो ऑटोमेटिक ये अंदर हल जाएगा। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये बढ़ गया है और दूसरे साइड भी हम इसको उसी तरह करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये दूसरी साइड भी स्क्रू लग गया है। अब इसे आपको तुरंत नहीं ओपन करना है, कुछ टाइम रुकने के बाद ही इसे खोलना होगा। तो यहाँ पे हम इसको खोल के देखते हैं कि ये अच्छे से स्क्रू निकलता नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये स्क्रू बाहर निकल रहा है और इसमें थ्रेड भी बन गया है। ये दोनों स्क्रू अच्छे से लग गए हैं। इसके बाद पीसीबी का हम फिर से एक बार चेक करते हैं कि कहीं होल सही है कि नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 4 वोल्ट का ये बैटरी है। तो इसका जैक दूसरा मॉडल का दिया हुआ है। तो ये रेड वाला जो पिन लगा था उसमें पीसीबी में, इसको हम निकाल के, आप इसको प्लस माइनस ज़रूर देख के ही लगाइएगा। तो ऊपर तरफ इसमें प्लस बना हुआ है और मैं रेड वायर को ही ऊपर करके इसे हम जैक में लगाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पीसीबी ऑन हो चुका है। ये पीसीबी का काम हो चुका है। अब आइए इसको स्पीकर का भी वायर जोड़ते हैं। तो यहाँ पे स्पीकर को हम ले रहे हैं, ये बीच में इसका वायर कट कर देते हैं। कट करने के बाद आप इतना ध्यान ज़रूर दीजिएगा कि एक वायर बड़ा और एक वायर छोटा रहना चाहिए ताकि वो शॉर्ट ना करें। तो यहाँ पे हम वाइट वाला भी वायर लिए हुए हैं, इसको भी हम उसी में सोल्ड करते हैं। तो आप देख सकते हैं
इसको मैं अभी दोनों में जॉइंट करते हैं। जॉइंट करने के बाद इसको हम सोल्डिंग मदद से इसको सोल्ड करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सोल्ड हो चुका है और एक्स्ट्रा लेग्स को हम कट कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कहीं से भी ये आपस में शॉर्ट नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे हम टेपिंग कर देते हैं ताकि कहीं ये बीच में शॉर्ट ना करें। तो ये स्पीकर का भी काम हो चुका है। तो आइए हम इसको भी फिट करते हैं। फिट करने के लिए उस तरफ हमें बैटरी को निकालना होगा। इतना ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि प्लस और माइनस देख के ही लगाएं, नहीं तो ये किसी भी तुरंत ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे ऑन किए तो ये साउंड ऑन हो चुका है। तो यहाँ पे हम बैटरी को बैठाने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे एक्स्ट्रा खाँचा बना हुआ है। अभी हम आपको खाँचा इसका दिखाते हैं। तो यहाँ पे हम स्क्रू को टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पे दोनों स्क्रू को मैंने अच्छे से टाइट कर लिया हूँ। एकदम फिट जाम हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे स्पीकर का वायर हम बाहर निकाल के सबसे पहले इसको हम बैटरी को सेट करते हैं। तो आप देख सकते हैं बीच में खाँचा बना हुआ है। तो यहाँ पे हम आयरन की मदद से यहाँ पे 2 होल करते हैं। एक लेफ़्ट और एक राइट साइड में इसको हम होल करते हैं। अभी ऐसा कर सकते हैं क्योंकि बैटरी ये फिक्स कर देंगे तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा, नहीं तो बैटरी इधर उधर करके इसका वायर टूटने का डर रहेगा। तो यहाँ पे दोनों साइड हम होल कर लिए हैं। इसके बाद यहाँ पे हम एक वायर का टुकड़ा लेते हैं। यहाँ पे आप टाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या लोहे का वायर हो उसको भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डबल साइड टेप ले रहे हैं ताकि ये अच्छे से चिपका रहे। चिमटी की मदद से इसका हम दूसरे लेयर को भी हम निकालते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से इसको हम चिपका के वायर को हम अच्छे से लपेट के टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पे ये बैटरी आपका एकदम अच्छे से फिक्स हो चुका है। यहाँ पे इसके बाद हम स्पीकर का वायर जैक में लगाते हैं। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है। तो हम आप सबको एक बार चेक करके ज़रूर दिखाएंगे। आप सबको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप सब मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद। कितना सुंदर Play by USB drive. मेरे घर
के